वाहे गुरु जी का खालसा श्री वाहिगुरु जी की फतेह साखी दूसरी सत श्री अकाल पुरख कलगी दस अवतार जोत नरंकारी। राखो पैज हमारी जी सचे पाशाह निमाणिया के माण निता देता न्यासरिया नि के आसरे ऐसे सच्चे पाशाह ज्योति स्वरूप जी के चरण कमलों में सर्ब सिख संतान मथा टेकिया वाचना जी भगती प्रवान हो सच्चे शाह आपकी आज्ञा से आए हो खोज करने से परम पवित्र श्री हरसर सुधासर जी तीर्थ का दर्शन किया मन बड़ा आनंद होया पर आपकी दया करके माता गंगा का हरसर भी प्राप्त होया श्री जप जी साहब जी के पाठ करके कड़ा प्रशाद करवाकर कर अरदास करके फुल भी श्री राम सर जी तो इशनान करवा के रावी के बीच प्रवाह कर दिए वैराग हुआ अब आपको दर्शन करने को मन हुआ है ऐसी प्रार्थना लिख कर अरदास लिफाफे में बंद करके हिम्मत देव के हाथ विखे देकर ये कहा कि आप जल्दी जाकर सच्चे पातशाह का दर्शन करो ਔਰ ਅਸੀਂ ਵੀ 5 ਦਿਨ ਤੀਕਰ ਸ਼੍ਰੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਣਾ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਹਿੰਮਤਦੇਵ ਇਹ ਬਾਤ ਸੁਣ ਕੇ ਬੜਾ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਇਆ ਔਰ ਬੜੇ ਆਨੰਦ ਸੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਚੱਲਾ ਸਤਲੁਜ ਸੇ ਪਾਰ ਲੰਘ ਕਰ ਆਨੰਦਪੁਰ ਵਿਖੇ ਜਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਜਾ ਕਰਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸੀਸ ਨਿਵਾ ਕਰ ਪੇਟਾਂ ਦਿਆਂ ਤਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸੰਗਤ ਸੇ ਸਮਾਚਾਰ ਪੁੱਛਾ अरदास पढ़कर संगत को माण दिया और बचन किया दुका श्री हरसर जिमे हर रोज श्री जप जी साहब जी का पाठ करके और फुल प्रवाहे कर अनंत सुगंत होकर कड़ा प्रशाद करवाए कर अरदासा सोध कर अधीन होके चलने की तैयारी करे तेरे तेरे चल सतलुज इशनान करके जाए गुरु जी के दर्शन किए और चरणों में दर्शन पाया शोभा रूपी तख्त पर दीवान में श्री सतगुरु जी विराजमान थे सिख दर्शन करके निहाल हुए और कहा वह श्री गुरु नानक जी और गुरु, गुरु, गुरु गोबिंद सिंह जी तेरी सच्ची कला सच्चा प्रमाण सिखों के प्रेम से मगन हुआ श्री गुरु जी धन धन कहकर बचन किया निहाल हुए तुसी जो श्री गुरु तेग बहादुर जी के फूल परवाए कहो भक्त मल कैसा को तीर्थ है हाँ सच्चे पातशाह जी सत अस्थान है भजन रूप तीर्थ है गंगा जी कहा मैं श्री अकाल पुरख जी के हुक्म से तप करने को संत रूप धार करके यहाँ रहती हूँ जो सिख श्री जप जी जी का दूध आहार करके पाठ करे शुद्ध मन से तो सुते ही अकाल पुरख जी के दरबार विखे प्रमाण होवे और मैं भी उसको दर्शन देवगी और जो सिख सीखणिया इशनान करके जप तप व्रत करे कड़ा प्रसाद लेकर यथाशक्त पेटा लेकर हाजिर होवगे उसका फल तिल का मण होके प्राप्त होवण और उसको किसी तीर्थ की बांछा ना रहेगी गुरुजी ये वचन सुनकर बड़े आनंद हुए और हुक्म देकर कड़ा प्रसाद कराए जोड मेल आनंद होकर प्रातः काल श्री गुरु तेग बहादुर जी के अरदास करके प्रसाद वर्ताए आक्या को पाए कर लांगरी तुरंत उदम करके श्री बाहिकरू जी का जाप करके ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਤਿਆਰ ਕਰ ਦੀਵਾਨ ਗੁਰੂ ਕੇ ਵਿਖੇ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਸਿੱਖ ਆਸਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲਗਾਏ ਅਨੰਦ ਸਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰ ਅਰਦਾਸਾਂ ਸੋਧ ਕਰ ਲੱਗੇ ਵਰਤਾਨਤਾ ਰਗੀਆਂ ਰਾਗ ਮਾਝ ਵਿੱਚੋ ਸ਼ਬਦ ਉਚਾਰਿਆ ਸੋ ਹੋਵਤ ਜੋ ਚੇਤਨਾ ਹੋਏ ਤਾਕਾ ਹੁਕਮ ਨਾ ਮਿਟੈ ਕੋਏ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹ ਕਰ ਭੋਗ ਪਾਇਆ ਬੋਲੇ ਭਾਈ ਜੀ ਬਾਹੇ ਗੁਰੂ